जैसे ही शेर हेलो दोस्तों, दहाड़ता है वीडियो तो को एंड मूवीज तक में देखो, हमें कितना उसकी मजा आने आवाज वाला है ऐसे वीडियो सुनाते में। हैं, जबकि रियलिटी में ये शेर की आवाज है ही नहीं, अगर बल्कि ये दोस्तों तो वीडियो पसंद एडिटेड आए तो वॉइस है, प्लीज क्योंकि एक सब्सक्राइब माय असली यूट्यूब मर्द शेर चैनल। की आवाज रियल लाइफ में ऐसी होती है। वहीं हॉलीवुड वाले अमेरिकन नेशनल बर्ड ईगल की आवाज को मूवीज में बड़ा चढ़ाकर ऐसे सुनाते हैं, ताकि हमें लगे कि ईगल में बहुत दम है, लेकिन रियलिटी में जब ईगल मुंह खोलता है तो ऐसे सुर बाहर निकलते हैं।